यार कुनार एक दिक्कत हो गई है। अब क्या हो गया? यार दोस्त ना अपनी शादी बुला रहा है बट मेरा जाने का मन नहीं है, तो कोई ऐसा बहाना हो जो लेजिट सा लगे। एक काम करो, इधर आओ। एक वेबसाइट है ऑडियो बॉक्स बाय मेटा। इसके अंदर ना आप कोई भी साउंड इफेक्ट जनरेट कर सकते हो, बहुत चीजें और भी कर सकते हो, बट अभी मैं साउंड इफेक्ट आपको बताता हूँ। तो एक काम करो, यहाँ पे साउंड इफेक्ट जनरेट करो, कार हॉर्न एंड ट्रैफिक साउंड। उसे ऐसा लगेगा आप ट्रैफिक में फंसे हुए हो, और पीछे से आप उसे लगाओ कॉल और आप बोलो यार मैं तो ट्रैफिक में फंस गया, लेट हो जाऊंगा या आ नहीं पाऊंगा। एंड एक बार पहले ना ऑडियो सुनाता हूँ आपको कैसे। अगर फिर अच्छा काम करेगा फिर तो मैं इसको ऑफिस के लिए भी यूज कर सकता हूँ। तो ये देखो, ये आउटपुट निकले। अरे कॉल आ भी रहा है, चलाना चलाना। हेलो, हाँ यश भाई नहीं आ पाऊंगा शादी में, ट्रैफिक में फंसा हुआ हूँ। आवाज आ रही है ना? वीडियो एडिटर्स भी इसको यूज कर सकते हैं, डाउनलोड भी हो सकता है इजीली। तो बहुत अच्छा एआई टूल है जो आपको इस चीज में हेल्प कर सकता है।